हो रहा। Hey guys, what's up there? So it's your boy REVHEAD here and I'm back with another video. So it's the second part about our Delhi trip. So मैं try करूँगा कि इस वीडियो में ही पूरी I want to keep it very संक्षिप्त. So पिछले बार में आपने देखा कि हम करोलबाग पहुँच गए थे एंड करोलबाग में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था. एक तो ये करोलबाग है एंड दूसरा उस दिन संडे था एंड मेरा हाथ बहुत दुख रहा था. All the time I have to clutch riding on that traffic. इवन 10 से 15 मिनट के बाद आपको 5-10 मिनट के लिए रुकना पड़ रहा था कि हाँ जा. So it was getting frustrated. So I decided to park my bike and then I parked my bike and we started exploring. सबसे पहले हम इस शॉप में गए named as Huge Riders. पहली बात मैं अपने बुलेट के लिए एग्जॉस्ट देख रहा था. मैं I was sick of that traditional exhaust. I was looking for more like a sports exhaust. So मैंने ये 3 डिज़ाइन सेलेक्ट किए. ये जो पहले वाला जिसमें एक्रापोविच का स्टिकर लगा हुआ था. अब मेरे को नहीं पता इसको एक्रापोविच बोलते हैं एक्रापोविक बोलते हैं. अगर आपको पता है इसको क्या बोलते हैं तो प्लीज़ कमेंट डाउन में मेरे को भी बताएं इसको क्या बोलते हैं. पेशकश मांगा यार. कपड़ा भी लिया ना. कपड़ा चलो स्टार्ट करना था. लीकेज तो नहीं रहेगी भैया. किक मारनी पड़ेगी. टाका मारने की ट्राई करना. At the beginning, I like its sound at the idle, but when I increase the rev, it starts to create so much vibration. But it was a good-looking exhaust. दूसरे वाला. इस दूसरे में लग जाएगा डीबी किलर. इसमें लग जाएगा. उसमें लग जाएगा. इस एक्रापोविक वाले में लग जाएगा ना. मतलब मैं ऐसे लगा और निकाल सकता हूँ खुद. These two, they didn't sound good and they didn't look cool also, so I dropped the whole idea about that thing. Technically I was looking for a good looking sports exhaust with good sound, so that I can add up the DB killer and remove DB killer easily. So my expectation didn't match there, and we were looking for air filter for the Pro Riders bike, which is Pulsar 180, as you know. 180 Pulsar. कितने का ये? वाला सर मिलेगा 1450 रुपये. और कैंडन का? कैंडन सर अगर ओरिजिनल लेते हो 2021 रुपये के रेंज में आता है आपका. कॉपी लोगो उसकी वही आ जाएगा 14-15 रुपये. ये वाले तो सस्ते होने. ये तो सस्ता. क्या करना? मैं लेता हूँ नॉर्मली आपका 150 रुपये का भी है, 250 का भी है, 450, 550 का. फिर ये कितने का है? ये 450 का. देख फिर क्या करना. ग्लव्स होंगे भैया? ग्लव्स मिल जाएंगे. किस रेंज में चाहिए बताओ? ग्लव्स 1000 से पीछे. थोड़ा उसके ऊपर दिखा दो. नहीं उससे ऊपर रहने दो. ये कितने का भैया? ये वाला? ये 950. सारे जो मैंने आपको दिखाए सारे उसी रेंज के हैं. सेम उसी रेंज के हैं. क्या रिपोर्ट है? प्रोटेक्शन तो है ना इसमें. पूरी प्रोटेक्शन है वाली. वो ग्रिपिंग भी बहुत अच्छी है. क्या बना ना आपका?
and we bought the air filter, and after that we bought a THH helmet. I don't know its model, but it was very nice. It was DOT approved, its cushioning was nice, and we bought this for 3500 as if I'm not mistaken. Me too, nigga. हो रहा अंकल पार्किंग and wait, I have to take this call. Hello. बाइक चलाने का मजा कैसे लेते हैं लोग, मुझे यही समझ नहीं आता। Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. अभी हम इंडिया गेट से निकल रहे हैं और अभी 2 सब्सक्राइबर मिले। एक का नाम जैसे याद हो, काफ़ी एक्टिवेट है मेरी, तो फ्रिक्वेंटली मैसेज करता रहता है। और अभी निकल रहे हैं हम पहाड़गंज की तरफ। फिर उसके बाद अब उसका ब्रदर है, उसके मेरे को नाम याद नहीं रहा। ठीक है, अभी निकलते हैं पहाड़गंज की तरफ। तेरे जिम करे इतने दिन रखूँ भाई, तेरे जिम करे प्रेत अरे एक मेरे दोस्त आ रही है अपने ड्यूब 200 ना। हाँ क्या सेल लग रहा है सर जी। उन्होंने रिव्यू करने सेल लग रही है। गियर पाता पर लग रहा है, क्लच 1.5 तक चल नहीं लग रही, पता नहीं क्या सीन है। गियर इतना गिरा पाउंडा। हाँ जैसे क्लच छाड़ना है, एक्सीलेटर देना है, एक्सीलेटर पूरा जाना चाहिए, वो लगी पूरी होती है। हाँ